ऑलराइट गाइस, तो अब क्या करते हैं, सबसे पहले इसका टायर चेंज कर लेते हैं। ओ भाई बहुत भारी है यार ये, बस ऐसा ना हो कि इसके ट्रैक्टर के वजन से हमारा जो जुगाड़ हमने बनाया है वो टूट जाए। खोलो। ये हमारा जुगाड़ जो हमने बनाया है, इसे लगाएंगे इस पर, कुछ इस तरीके से लगा भाई, बोल्ट लगा। तो गाइस यार ट्रैक्टर का ये अलग से जुगाड़ बनाना पड़ता है, क्योंकि कैंपर का टायर और उसका जो टायर का साइज है, नटों का हेरफेर है, वो थोड़ा सा अलग है। तो गाइस यार फाइनली हमारा ये टायर तो सक्सेसफुली लग चुका है। अब दूसरे की बारी, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। तो गाइस यार अब लगाते हैं इस